आज के वीडियो में अपन बात करेंगे म्यूकोप्लेक्सिल कफ सिरप के बारे में। म्यूकोप्लेक्सिल जो है वो ड्राई एंड इरिटेटिंग कफ के अंदर इसको यूज में लेते हैं, और ये जो नाइट टाइम कफ होता है उसके अंदर भी इसको यूज में लिया जाता है। म्यूकोप्लेक्सिल सिरप के अंदर जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो है ऑक्सोमेमाजीन 0.33 mg/ml के अंदर। इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो सनोफी कंपनी के द्वारा की जाती है, और ये जो सिरप होती है वो 2+ ईयर्स बच्चों को दी जाती है। एडल्ट जो डोज होती है वो 12 ईयर्स, आफ्टर 12 ईयर्स 10 ml 4 टाइम्स ए डे देते हैं। चिल्ड्रंस जो होते हैं उनकी जो डोज होती है 13 to 20 kg 2 to 6 years old 5 ml डोज 2 to 3 times a day। Children's 20 to 30 kg 6 to 10 years old 10 ml dose 2 to 3 times a day। Children from 30 to 40 kg 10 to 12 years old 10 ml 3 to 4 times a day। इसकी मैन्युफैक्चरिंग जो है वो जर्मनी के अंदर होती है। इसकी जो प्राइस की बात करेंगे अपन, तो प्राइस है इसकी 23 UAE दिरम्स है, और इसका एक्टिव इंग्रेडिएंट आपको बता ही दिया, और 23 दिरम्स आप इसकी प्राइस देख सकते हो। ऐसे ही वीडियोस आप देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अपने फार्मेसी नॉलेज को यहाँ पे दुबई के अंदर आप जो भी फार्मासिस्ट भाई आना चाहता है वो अपने नॉलेज को बढ़ा सकता है वीडियो देख के। तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को। थैंक यू।